All right, so we are going to do few numericals today, and then this will be the end of marketing materials. Next question is question number 8. Magnetic needle is placed in uniform magnetic field. A magnetic needle placed in a uniform magnetic field has a magnetic moment of 2 into 10 power minus 2 ampere meter square and moment of inertia of 7.2 into 10 power minus 7 kilogram per meter square. It performs 10 complete oscillations in 6 seconds. What is the magnitude of magnetic field? So you have been given, aapko bola hai, you have a magnetic field, magnetic needle, which has a magnetic moment of 2 into 10 power minus 2 ampere meter square. And ye jo magnetic needle hai, you know, magnetic needle, it rotates. So, agar aapko pata hoga ki aap basically magnetic needle directions ke liye use karte ho, so magnetic needle normally gives you north-south direction. तो वो रोटेट होता है, तो रोटेट होता है तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा. तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ दैट नीडल इज 7.2 इनटू 10 पावर माइनस 7 किलोग्राम मीटर स्क्वायर. इट परफॉर्म्स 10 ऑसिलेशन इन 6 सेकंड्स. तो टाइम पीरियड निकाल सकते हो आप 6/10, क्योंकि अगर 10 ऑसिलेशंस के लिए 6 सेकंड लगते हैं तो एक ऑसिलेशन के लिए 0.6 सेकंड लगेगा. तो टाइम पीरियड मिल गया. Right. What is the magnitude of magnetic field? आपको magnetic field भी find करने के लिए बोला है. अब ये जो topic है, ये actually आपके textbook में है ही नहीं. But this is expected that you have learned this in 11th standard. Okay. But in anyways. I am taking it because I don't want you to miss out on anything. आपको formulas तो पता होने चाहिए. तो time period of rotation of a magnetic needle is given by 2 pi under root of I by MB. ये पता होना चाहिए आपको. Where M is magnetic moment. तो small m लिखो या capital M लिखो, is the same thing. तो it is magnetic moment basically. Right. तो सिर्फ आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए, इवन दो इफ इट इज नॉट गिवन इन योर सिलेबस, तो पता होना चाहिए. सिंपल है, हमको बी फाइंड करना है, हमको टाइम पीरियड दिया है, हमको आई दिया है, हमको एम दिया है. तो फॉर्मूला हमारे पास है टी इक्वल टू 2 पाई अंडर रूट ऑफ आई बाय एम बी. सो वी कैन सॉल्व दिस. सो टी स्क्वायर इक्वल टू 4 पाई स्क्वायर I by MB. Therefore, you will have B is equal to 4 pi square I by MT square. Right. So, ye aapke paas aa gaya. 4 pi square I ki value 7.2 into 10 power minus 7 upon M ki value 2 into 10 power minus 2 T square. 0.6 का स्क्वायर 36 इंटू 10 पावर माइनस 2. तो रफली तो समझ में आ गया कि यहाँ पे आंसर आने वाला है आपका 40. रफली कैसे, ये 1 जा, ये 3.6 जा, ये 1 जा, ये 10 जा. तो 4 इंटू पाई स्क्वायर इज रफली 10 है, 9.85 इन रियलिटी. तो रफली 10. तो अगर आप एग्जैक्ट लोगे तो 39.48 आंसर आता है. लेट मी वेरीफाई, बिकॉज इफ आई एम नॉट रॉन्ग इट इज 39.48. तो लेट मी जस्ट चेक वंस. कैलकुलेटर, यू आर नॉट सपोज टू यूज कैलकुलेटर, आई कैन यूज बट यू आर नॉट सपोज टू यूज. 3.14 इंटू 4 39.43. तो 39.48 लिखा है तो भी ठीक है. तो बाकी तो पावर के एडजस्टमेंट्स है, तो इंटू 10 पावर माइनस 4 आ जाएगा ये आंसर. राइट,
this is Tesla, or you can write it as 3.948 into 10 power minus 3 Tesla, but you can write it as 3.948 micro Tesla, mini Tesla, MT. Okay, so all that you needed to solve this example was a formula. Time period of rotation of a needle of magnetic field is 2 pi under root of I by MB. That's it. Next question. A short bar magnet is placed in an external magnetic field of 700 gauss. Yahan pe gauss mein diya hai. This is not SI unit. When its axis makes an angle 30 degree with the external magnetic field, it experiences a torque of 0.014 Newton meter. Find the magnetic moment of the magnet and the work done in moving it from the most stable to most unstable position. मैं क्वेश्चन एक बार वापस रीड कर रहा हूँ. Short bar magnet is placed in an external magnetic field of 700 gauss. तो आपको क्या क्या दिया है? आपको दिया है 700 gauss. This is 0.07 Tesla. क्योंकि कन्वर्जन होता है 10 पावर माइनस 4. 1 gauss is around 10 पावर माइनस 4 Tesla. Right? तो ये आ गया आपके पास Tesla. When its axis makes an angle of 30 degree, मतलब initial angle या फिर angle theta 30 degree दिया है आपको, with external magnetic field, मतलब bar magnet का जो axis होता है, I'll draw a diagram for you, just to make little bit clear. Suppose you have this as external magnetic field. ये external मैग्नेटिक फील्ड है और इस एक्सटर्नल फील्ड में आपके पास एक बार मैग्नेट रखा हुआ है. ये जो बार मैग्नेट है बेसिकली इस बार मैग्नेट का जो एक्सिस होगा that axis, so this one over here, this axis of the bar magnet makes an angle of 30 degree with the field. So aisa hai, this is the scenario. So ye jo angle hai yahan pe, this angle is 30 degree, right? Now बिकॉज ऑफ द एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड आपको पता है, जैसे इलेक्ट्रिक डायपोल देखा था आपने, जब आप इलेक्ट्रिक डायपोल को एक्सटर्नल फील्ड में रखते हो तो उस पर दो फोर्स एक्ट होते हैं, एक लेफ्ट टू राइट, एक राइट टू लेफ्ट. तो इज अ टॉर्क, टॉर्क जो है रोटेट करता है. तो यहाँ पे भी वैसा ही है. नॉर्थ पोल ऑफ मैग्नेट पे जो फोर्स एक्ट होगा इट विल बी इन दिस डायरेक्शन, और साउथ पोल पे जो एक्ट होगा इट विल बी इन द अपोजिट डायरेक्शन. सो देयर विल बी टॉर्क एंड द वैल्यू ऑफ टॉर्क इज गिवन बाय 0.014 Newton meter. Okay, right, then हमको find करने के लिए बोला है find the magnetic moment. So we are supposed to find magnetic moment, मतलब M, and we are supposed to find work done in moving it from most stable to most unstable. अभी most stable position कब होता है वो पता होना चाहिए for theta equal to zero. मतलब जब magnet के axis में और external field में angle zero हो, और most unstable कब होता है for theta is equal to 180. वो हम देखेंगे बाद में, case by case solve कर लेते हैं. To solve first, to find out M, you should know that torque is given by MB sin theta because it is M bar cross B bar, so MB sin theta hota hai. Dusra, work done in moving from initial angle theta I to final angle theta F is given by MB
cos of theta initial minus cos of theta final. cos of theta final, ये दो फॉर्मूला पता होना चाहिए आपको. सो इफ यू नो दिस देन इट बिकम्स वेरी सिंपल थिंग. सो ए केस, टॉर्क इज एम बी साइन थीटा. सो एम इज टॉर्क अपॉन बी साइन थीटा. टॉर्क की वैल्यू आपको दी हुई है यहाँ पे 0.014, मतलब 14 × 10⁻³. बी की वैल्यू आपको दी हुई है 7 × 10⁻². और साइन थीटा की वैल्यू, साइन 30 की वैल्यू इज हाफ. तो साइन 30 डिग्री की वैल्यू हाफ आती है, हाफ. तो ये आ गया 1 × 2 × 2 × 4. तो ये आपको मिल जाएगा 4 × 10⁻¹. 4 × 10⁻¹ विच इज 0.4 एम्पियर मीटर स्क्वायर, राइट. तो अ वेरी सिंपल केस. ऑप्शन नंबर सेकंड एग्जांपल, इसका सेकंड पार्ट, मतलब वर्क डन डब्ल्यू इज इक्वल टू एम बी साइन थीटा इनिशियल, कॉस थीटा इनिशियल, सॉरी. सो मोस्ट स्टेबल इज फॉर थीटा 0 डिग्री, तो 0 डिग्री, माइनस मोस्ट अनस्टेबल इज फॉर 180. तो लिख देंगे थीटा स्टेबल, मोस्ट स्टेबल, दैट इज थीटा इनिशियल, दैट इज 0. एंड थीटा अनस्टेबल, मोस्ट अनस्टेबल इज फॉर 180 डिग्री. ये आपको पता होना चाहिए, तब जाके आप सॉल्व कर पाओगे इसको. एंड थीटा मोस्ट अनस्टेबल इज इक्वल टू थीटा फाइनल, दैट इज इक्वल टू 180 डिग्री. तो दिस इज एम, एम की वैल्यू आपके पास है अभी फाइंड किया आपने 0.4, बी की वैल्यू 0.07. तो आई विल राइट डाउन डायरेक्टली 4 × 10⁻¹ × 7 × 10⁻², मतलब 10⁻³. cos 0 is 1 and this is again minus 1. So 4 × 7 × 10⁻³ × 2. 14 × 2. So this is 4 × 7. 28 × 2, 56. So 56 × 10⁻³ joule, मतलब 0.056 joule. तो सेकेंड का जो आंसर है वो गलत दिया हुआ है यहाँ पे टेक्स्ट बुक में, राइट. तो ये बेसिक चीजें पता होनी चाहिए. टॉर्क ऑन अ मैग्नेटिक डायपोल इज एम बी साइन थीटा, अगर याद होगा. टॉर्क ऑन इलेक्ट्रिक डायपोल इज पी साइन थीटा, है ना. वैसे ये वर्क डन टू रोटेट फ्रॉम सम इनिशियल एंगल थीटा आई टू थीटा एफ, फाइनल एंगल थीटा एफ, इट इज एम बी कॉस थीटा माइनस कॉस थीटा एफ. एंड फॉर इलेक्ट्रिक डायपोल दैट वॉज पीई कॉस थीटा इनिशियल माइनस कॉस थीटा फाइनल. तो कुछ बेसिक बेसिक चीजें यू आर सपोज टू नो, इट इज एक्सपेक्टेड फ्रॉम यू टू नो. नेक्स्ट क्वेश्चन, अ मैग्नेटिक नीडल इज सस्पेंडेड फ्रीली सो दैट इट कैन रोटेट फ्रीली इन द मैग्नेटिक मेरिडियन. In order to keep it in the horizontal position, a weight of 0.2 gram is kept on one end of the needle. If the pole strength of this needle is 20 ampere meter, find the value of vertical component of Earth's magnetic field. ये question, exactly ये question, ओल्ड सिलेबस 11th टेक्स्ट बुक में से उठाया गया है. आई कैन गारंटी यू, क्योंकि आई हैव सीन दिस क्वेश्चन, दिस इज एग्जैक्टली एग्जैक्टली द सेम क्वेश्चन, राइट. सो आई डोंट थिंक वी शुड बी सॉल्विंग दिस, क्योंकि
ये कॉन्सेप्ट आपको इंट्रोड्यूस ही नहीं किया गया। सो अगर इंट्रोड्यूस नहीं किया गया है तो इट्स वेस्ट ऑफ आवर टाइम टू डू दिस। नेक्स्ट क्वेश्चन। सो दिस वन क्वेश्चन विच इज मिसिंग, देयर शुड बी वन मोर क्वेश्चन हियर 11th। सो जस्ट अ मिनट। ऑल राइट, सो वी विल सॉल्व 11th क्वेश्चन, दैट इज द लास्ट वन, एंड देन वी हैव विल डू फ्यू एमसीक्यूज। द ससेप्टेबिलिटी ऑफ अ पैरामैग्नेटिक मटेरियल इज काई एट 27 डिग्री। एट वॉट टेम्परेचर इट्स ससेप्टेबिलिटी विल बी काई बाई थ्री। तो इट इज ईजी, आपको सिर्फ क्यूरियस लॉ पता होना चाहिए। बाय द वे, हमको काई वन बोला है काई एट टेम्परेचर T1 विच इज 27 डिग्री, मतलब 300 केल्विन। कभी भी केल्विन में रखना टेम्परेचर को। आपको पूछा है कि काई टू इक्वल टू काई बाई थ्री होने के लिए व्हाट शुड बी द टेम्परेचर, एट व्हाट टेम्परेचर यू शुड हैव ससेप्टिबिलिटी एज 1/3 ऑफ द इनिशियल ससेप्टिबिलिटी। सो यू आर सपोज टू फाइंड आउट T2। सो फॉर्मूला इज प्रिटी सिंपल, क्योंकि अगर आपको क्यूरीज लॉ याद है, मैंने आपको बताया था क्यूरीज लॉ ऑफ पैरामैग्नेटिक मटेरियल। तो मैग्नेटाइजेशन ऑफ अ पैरामैग्नेटिक मटेरियल MZ इज प्रोपोर्शनल टू एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड एंड इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू एब्सोल्यूट टेम्परेचर, एंड देर वॉज सम कॉन्स्टेंट विच वॉज कॉल्ड एज क्यूरी कॉन्स्टेंट। बट वॉट वी नो इज, हमको पता है कि MZ मैग्नेटाइजेशन जो होता है ये काई टाइम्स ऑफ एच होता है, और बी जो होता है ये म्यू टाइम्स ऑफ एच होता है। हमको ऑलरेडी पता है, ये हमने ये सब सॉल्व किया है पहले। देयरफॉर काई एच इज इक्वल टू सी म्यू एच बाई टी। एच एच कैंसिल, इसका मतलब ये है कि काई इज इक्वल टू सी म्यू बाई टी। सी कांस्टेंट है, म्यू कांस्टेंट है फॉर अ गिवन मटेरियल, therefore काय इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू टी। ये हो गया आपका फॉर्मूला रेडी। तो यू नो दैट इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल, तो बहुत सिंपल है अब सॉल्यूशन। सो इट इज प्रिटी सिंपल, सो आई कैन राइट डाउन T2 बाई T1 इज इक्वल टू काय वन बाय काय टू। तो T2 इज इक्वल टू काय वन बाय काय टू इंटू T1। अब आपके पास काई टू काई वन बाई काई टू 3 है, यहां से यू कैन सी काई टू इज इक्वल टू काई बाई 3, बट काई इज काई वन बाई 3। तो काई वन बाई काई टू इज 3, तो 3 टाइम्स ऑफ T1। 3 टाइम्स ऑफ T1 मतलब 3 × 300, 900 केल्विन। 900 केल्विन में से आप 273 सब्ट्रैक्ट कर लोगे तो आपको डिग्री सेल्सियस में मिल जाएगा, 627 डिग्री सेल्सियस मिल गया आपको टेम्परेचर। एंड ऑफ द स्टोरी, खत्म। तो दिस इज एंड ऑफ न्यूमेरिकल पार्ट। वी विल जस्ट डू वन और टू एमसीक्यूज एंड देन वी विल स्टॉप। सो नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स इज करेक्ट फॉर डायमैग्नेटिक मटेरियल। रिलेटिव परमेबिलिटी इज लेस देन वन। कैसा है, यू रिमेम्बर रिलेटिव परमेबिलिटी वॉज, अगर याद होगा, 1 + काय, है ना। अब अगर डायमैग्नेटिक मटेरियल है तो फॉर डायमैग्नेटिक मटेरियल हमको पता है काय की वैल्यू जो होती है वो नेगेटिव होती है और स्मॉल होती है। तो काय इज नेगेटिव एंड स्मॉल, है ना। तो मतलब मैं ये लिखूंगा म्यू आर इक्वल टू 1 - काय, क्योंकि काय की वैल्यू नेगेटिव है, मतलब म्यू आर की वैल्यू हो जाएगी लेस देन 1, है ना। तो ऑप्शन नंबर ए तो करेक्ट है ही, काय इज नेगेटिव एंड लो। ऑप्शन नंबर बी भी करेक्ट है, और काय डज नॉट डिपेंड ऑन टेम्परेचर, ये भी करेक्ट है, क्योंकि काय डिपेंड्स ऑन टेम्परेचर ओनली फॉर पैरामैग्नेटिक सब्सटेंसेस एंड नॉट फॉर डायमैग्नेटिक सब्सटेंसेस। मतलब ऑल ऑफ द अबो आर
करेक्ट, सिंपल क्वेश्चन था, एक्सट्रीमली सिंपल था ये। नेक्स्ट, अ रेक्टेंगुलर मैग्नेट सस्पेंडेड फ्रीली हैज अ पीरियड ऑफ ऑसिलेशन टी। नाउ इट इज ब्रोकन इनटू टू इक्वल हाफ्स, ईच हैविंग हाफ ऑफ द ओरिजिनल लेंथ, एंड वन पीस इज मेड टू ऑसिलेट फ्रीली, इट्स पीरियड ऑफ ऑसिलेशन इज टी डैश, द रेशियो ऑफ टी डैश टू टी इज। क्वेश्चन अच्छा है, आपको पता है यहाँ पे दैट पीरियड ऑफ ऑसिलेशन इज गिवन बाय, अभी मैंने बताया था, 2πi/mp। ओके, आई मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है, एम डायपोल मोमेंट होता है जिसको पोल स्ट्रेंथ भी बोलते हो आप, सॉरी डायपोल मोमेंट होता है। तो आई राइट डाउन वेयर आई इज मोमेंट ऑफ इनर्शिया या रोटेशनल इनर्शिया, मोमेंट ऑफ इनर्शिया और रोटेशनल इनर्शिया, एम इज डायपोल मोमेंट, और डायपोल मोमेंट को लिखने के लिए और एक तरीका होता है, तो डायपोल मोमेंट एम ये पता होना चाहिए, दिस इज एक्स इंटू आई, वेयर एक्स इज नथिंग बट पोल स्ट्रेंथ, इस एक्स को पोल स्ट्रेंथ बोलते हैं, तो पोल स्ट्रेंथ इंटू मोमेंट ऑफ इनर्शिया इज डायपोल मोमेंट। देन जब आपने मैग्नेट को दो पार्ट्स में ब्रेक कर दिया तो न्यूमैटिक मोमेंट क्या होगा, हाफ हाफ। क्यों हाफ हाफ, सिंपल है, डायपोल मोमेंट किस पे डिपेंड करता है वो अगर याद होगा आपको तो यू विल अंडरस्टैंड दैट इट बिकम्स हाफ हाफ। सो व्हेन द मैग्नेट इज ब्रोकन इनटू टू पीसेस, मैग्नेट इज ब्रोकन, देन एम डैश इज एम बाय टू। ओके, सिंपल है, एम डैश इज एम बाय टू, ये पता होना चाहिए आपको, बिकॉज दिस इज नॉट आई, सॉरी दिस इज लेंथ, डायपोल मोमेंट इज पोल स्ट्रेंथ इनटू लेंथ, है ना। तो क्योंकि मैंने मैग्नेट को दो पार्ट में तोड़ दिया तो पोल स्ट्रेंथ तो चेंज नहीं होगा क्योंकि मैग्नेट सेम है, लेकिन लेंथ अभी हाफ हाफ हो गया, इसलिए तो पोल स्ट्रेंथ जो होता है दैट इज एक्स और लेंथ इज एल, सो मैग्नेटिक मोमेंट इज एक्स इंटू एल, बिकॉज आई हैव ब्रोकन इट इंटू टू पार्ट्स, तो लेंथ हाफ हो गया इसलिए मैग्नेटिक मोमेंट भी चेंज हो गया। देन I डैश आपको पता होना चाहिए, ये भी पता होना चाहिए आपको, I मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ अ रॉड, क्योंकि बार मैग्नेट मतलब रॉड है, तो इट इज एम एल स्क्वेयर बाय टू। यहाँ पे मैं डैश लिख रहा हूँ, सिर्फ डैश क्यों लिख रहा हूँ क्योंकि लेंथ अभी चेंज हो गया, इसलिए मैं वापस समझा रहा हूँ आपको, क्या है कि बार मैग्नेट तो रॉड है, रॉड रोटेट होगा तो उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया आपको पता होना चाहिए, एम एल स्क्वायर बाई 12। अभी हमने बार मैग्नेट को दो पीसेस में तोड़ दिया तो उसका न्यू मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा एम एल डैश स्क्वायर बाई 12। ओके गुड, तो बेसिकली ये भी एम डैश होगा, तो एम डैश अभी हमने लिखा, एम डैश इज नथिंग बट एम बाई 2, तो m डैश इज नथिंग बट m बाय 2, तो m बाय 2, l डैश अभी हमने देखा लेंथ हाफ हो गया, इसका स्क्वायर अपॉन 12, मतलब आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया i डैश आपको मिल जाएगा m l स्क्वायर बाय 12 इंटू 8, राइट। बट ओरिजिनल मोमेंट ऑफ इनर्शिया i is equal to ml square by 12, है ना, तो अभी ml square by 12 को मैं लिख दूंगा यहाँ पे i, right? तो i dash आपको बन जाएगा, so but i is ml square by 12, therefore new moment of inertia i dash is equal to i by 8, ये बन गया आपका न्यू मोमेंट ऑफ इनर्शिया।
इजी इजी, क्यों किया मैंने ये? क्योंकि हमको पता है टाइम पीरियड इज प्रोपोर्शनल टू, प्रोपोर्शनल टू व्हाट? रूट ऑफ आई बाय एम। क्योंकि हमने एक्सटर्नल फील्ड तो चेंज नहीं की, इसलिए प्रोपोर्शनल टू आई बाय एम। मतलब टी डैश बाय टी, उसका ही रेशियो चाहिए हमको, इज इक्वल टू अंडर रूट ऑफ आई डैश बाय आई एंड एम बाय एम डैश, ऐसा है। तो आई डैश बाय आई इज 1/8 एंड एम डैश बाय एम, एम डैश बाय एम वो भी आपने करके रखा है, इज 1/2, मतलब 1/16 का रूट। तो रूट ऑफ 1/16 इज 1/4, तो टी डैश इज बाय टी इज 1/4, ऑप्शन नंबर डी। ओके राइट, तो यहां पे ये करेक्ट तरीके से करना पड़ेगा, अदरवाइज इट विल बी लिटिल मेस। मैं बता रहा हूं आप इससे कि क्या करना है। ओके थिंग इज, ये गलत है, क्यों गलत है तो बता रहा हूं मैं आपको। सबसे पहले आपको ये समझना है, मैंने पहले भी बताया, टाइम पीरियड ऑफ ऑसिलेशन ऑफ अ बार मैग्नेट इज 2π अंडर रूट ऑफ आई बाय एम बी। अब हमने उस बार मैग्नेट को दो पीसेस में तोड़ दिया, तो क्या क्या चेंज होगा? मोमेंट ऑफ इनर्शिया चेंज होगा, क्यों? क्योंकि मोमेंट ऑफ इनर्शिया किस पर डिपेंड करता है? लेंथ पे। आपको याद होगा रॉड का मोमेंट ऑफ इनर्शिया ML² / 12 आता है, इसलिए हर एक चीज पता होना जरूरी है, राइट? 2π कांस्टेंट, बी कांस्टेंट, मतलब टाइम पीरियड डिपेंड करता है मोमेंट ऑफ इनर्शिया पे और मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट पे, बिकॉज मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट इटसेल्फ डिपेंड्स ऑन लेंथ। तो मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट इज एक्स विच इज पोल स्ट्रेंथ इनटू लेंथ। जब मैंने मैग्नेट को दो पीसेस में तोड़ दिया, दो पीसेस में तोड़ने का मतलब मैंने लेंथ हाफ ऑफ कर दिया, तो न्यू पोल, न्यू मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट एम डैश विल बी एक्स इंटू एल बाई टू, मतलब एम बाई टू, राइट? करेक्ट। तो सिमिलरली आप न्यू मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालोगे, आई डैश इक्वल टू एम डैश एल डैश square/12, एम डैश इज एम बाई टू, एल डैश इज एल बाई टू, सॉल्व करोगे तो आपको न्यू मोमेंट ऑफ इनर्शिया आई डैश मिल जाएगा आई बाई एट, सो फाइनल मोमेंट ऑफ इनर्शिया इज इक्वल टू इनिशियल बाई एट, ये मिल गया। फिर आप टी डैश और टी का रेशो ले लोगे तो आपको मिल जाएगा ये इक्वेशन यहाँ पे, आई डैश बाई आई इंटू एम बाई एम डैश, राइट? दिस इज अप टू दिस पॉइंट इज करेक्ट, कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम कहाँ है? प्रॉब्लम यहाँ पे है। सो वेयर वी हैव मेड अ मिस्टेक इज दिस पर्टिकुलर थिंग। क्यों? एम बाई एम डैश, एम बाय एम डैश इज 2, तो ये आ गया अंडर रूट ऑफ 1/4, मतलब आ गया 1/2। तो ये छोटी सी गलती कैन गिव यू रॉन्ग आंसर्स, राइट? तो ऑप्शन नंबर बी इज करेक्ट। तो छोटे छोटे मिस्टेक्स अगर आप ध्यान नहीं दोगे तो यू विल एंड अप गेटिंग रॉन्ग आंसर्स। ओके, तो दिस इज हाउ यू कैन सॉल्व दिस पर्टिक्यूलर क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन एंड द लास्ट वन फॉर दिस लेसन, दिस चैप्टर, दिस सेशन। अ मैग्नेटाइजिंग फील्ड ऑफ 360 एम्पियर मीटर पर मीटर, मैंने बताया जब भी मैग्नेटाइजिंग फील्ड या वर्ड यूज हो मतलब आपको एच के बारे में बोला गया है, तो एच इज 360 एम्पियर पर मीटर, राइट? सो प्रोड्यूसेस अ मैग्नेटिक फ्लक्स बी 6.6 टेस्ला इन फेरोमैग्नेटिक मटेरियल, व्हाट इज द परमेबिलिटी? तो बेसिकली इजी है, मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी बोला है। ओके, तो बी आपको दिया हुआ है 0.6 टेस्ला। इजंट इट अ जोक? यस, बिकॉज आपको पता है बी इज इक्वल टू म्यू एच, ऐसा हमने डिराइव किया था, बी इज इक्वल टू म्यू एच ऐसा हमने डिराइव किया था, टोराइड के ऊपर वाइंडिंग था तब, तो म्यू इज इक्वल टू बी बाई एच आ जाएगा। बी की वैल्यू कितनी? 0.6, इसके कितनी? 360।
राइट, तो दिस इज 6 इंटू 10 पावर माइनस 1 अपॉन 36 इंटू 10, 1 जा 6 जा तो 1/600 हो गया, क्वेश्चन खत्म, एंड ऑफ दिस चैप्टर. सो वी आर गोइंग टू स्टॉप नाउ, वील मीट अगेन फॉर JEE नीट एट 9:15. It should not be going into anyways.